पाकिस्तान में मानसून के सैलाब ने तबाही मचा रखी है। खास तौर पर पंजाब के अजला लाहौर, कसूर, सयालकोट, फैसलाबाद, नारोवल और ओकाड़ा शदीद मुतासर हुए हैं। भारत की जानिब से दरियाओं में पानी छोड़ने से सैलाब की शद्दत और बढ़ गई है। अब तक 1.5 लाख से जायद अफराद को महफूज मकामात पर मुंतकिल किया जा चुका है। इंफ्रास्ट्रक्चर को ज़बरदस्त नुकसान पहुंचा है, जबकि रेस्क्यू और रिलीफ ऑपरेशंस के लिए पाक फौज को भी तलब किया गया है। सैलाबी सूरत-हाल में लापरवाही और हंगामी इंतजामात की नाकामी से समाजी बेचैनी और नफसियाती दबाव मुमकिन है। खास तौर पर मुतासरा इलाकों में खुराक, पानी और तबी सहूलियात की कमी से कशीदगी बढ़ सकती है। ऐसे हालात में मकामी इंतजामिया और कानून नाफिज करने वाले अदारों को अवाम की हिफाजत और अमन व अमान को यकीनी बनाने के लिए सख्त इक़दामात करने होंगे, ताकि शहरियों में खौफ या खलफशार न फैले। हम नाजरीन से दरख्वास्त करते हैं कि हुकूमती हदायत पर सख्ती से अमल करें, महफूज रहें और ज़रूरत के वक्त इमदादी इदारों से ताउन करें। ये सूरत हाल काबू पाने के लिए तमाम अदारे भरपूर मेहनत कर रहे हैं और हम आपको हर लम्हा ताज़ा तरीन मालूमात फ़राहम करते रहेंगे।